रात के 11 बजे अगर पिज़्ज़ा खाने का मन हो और किचन में जाकर बेस देखो तो शेज़वान सॉस ना हो तो टेंशन लेने की कोई ज़रूरत नहीं है। मम्मी का किचन का डब्बा जो मिर्च वाला है पूरा खाली कर दो और निकालो मिर्च, उसको उबालो, उबाल कर उसको अच्छी तरह ठंडा करके उसको ग्राइंडर में डालकर अच्छे से पीस लेना है। उसके बाद कढ़ाई चढ़ाना है, उसमें डाल देना है अदरक, लहसुन बहुत सारा डाल देना है। उसके बाद थोड़ी-सी उसमें धनिया की डंठल डाल देनी है। उसके बाद उसमें चिली फ्लेक्स डालकर उसको अच्छे से उबलने दो। जब तेल सेपरेट हो जाए तो उसमें थोड़ी-सी सॉसेस वगैरह फेंक मारो। तो मतलब कि लेना है टोमेटो सॉस, चिली सॉस, सोया सॉस, विनेगर इसको स्टोर करने के लिए और उसके बाद थोड़ी-सी चीनी डाल दो, थोड़ी-सी नमक डाल दो, जो मन करे यार डालो, ऐसा मत करना। मात्र सोया सॉस, विनेगर और टोमेटो सॉस ही डालना, चीनी डालना, नमक डालना, अच्छे से पकाना। तेल पूरी तरह से सेपरेट हो जाए तो इसको उतारना और उसके बाद अच्छे से ठंडा करके स्टोर कर लेना और जब मन करे रात को 10, 11, 12, 1, 2 मन करे खाओ, पियो, मज़े करो।